वायरल सीट टीवी पे आपको वेलकम करता हूँ। दोस्तों, ट्रेन में जब लड़कियाँ सफ़र करती हैं तो ट्रेन में रोज़ बरोज़ कुछ ऐसी हरकतें हो रही होती हैं जो कि कैमरा के अंदर रिकॉर्ड हो जाती हैं। अपनी स्क्रीन पर चलने वाली इस वीडियो को देखो। दोस्तों, ये वीडियो इंडिया से वायरल हो रही है, जिसमें एक लड़की ट्रेन में खड़ी हुई है और पीछे उसके एक औबाश नौजवान है। दोस्तों, औबाश नौजवान भीड़ का फ़ायदा उठाते हुए लड़की के साथ गलत काम करते हुए देखा गया है। ऐसी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आती हैं। वीडियो को शेयर करें ताकि ये बंदा पकड़ा जा सके, और इस तरह की वीडियोस बहुत ज़्यादा वायरल होती हैं। तो हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। अपनी कमेंट में आरा से लाजमी हमें आगाही दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जाते जाते वीडियो को शेयर भी कीजिएगा।